बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल फरीहा क्रिएशन। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आउटस्टैंडिंग एंड लेटेस्ट एनिमल्स एंड बर्ड्स क्रॉस स्टिच एम्ब्रॉयडरी पैटर्न के बहुत ही प्यारे से आइडियाज़ जो कि आप लोग कुशन्स पर बनवा सकते हैं, वॉल हैंगिंग के तौर पर यूज़ कर सकते हैं, या फिर इन आइडियाज़ को जिस तरह भी कैरी करना चाहें अपनी चॉइस के मुताबिक कर सकते हैं। सो व्यूअर्स, वीडियो को पूरा ज़रूर वॉच कीजिएगा और वीडियो वॉच करने के बाद लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। हमें आपके फीडबैक का इंतज़ार रहता है हमेशा की तरह। इसके अलावा आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली न्यू लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी पहुंच सके और आप हमारे चैनल से बेनिफिट हासिल कर सकें। तो व्यूअर्स, हमारे चैनल पर डेली बेसिस पर क्रॉस स्टिच एम्ब्रॉयडरी से रिलेटेड आइडियाज़ अपलोड किए जाते हैं, जिनमें डिफरेंट टाइप्स के कलेक्शंस आइडियाज़ हैं। फ्रूट्स एंड वेजिटेबल क्रॉस स्टिच, बॉर्डर लाइन क्रॉस स्टिच, कॉर्नर क्रॉस स्टिच, कुशन कवर क्रॉस स्टिच, एनिमल एंड बर्ड्स क्रॉस स्टिच, हैंड बैग्स क्रॉस स्टिच, गर्ल्स के शर्ट्स के आइडियाज़, नेक के आइडियाज़, बेड शीट्स के आइडियाज़, टेबल कवर्स के आइडियाज़, विंटेज क्रॉस स्टिच के आइडियाज़, फ्लावर्स क्रॉस स्टिच के आइडियाज़, मार्वल यूज आइडियाज़ एंड बिगनर्स आइडियाज़, कलरफुल फ्लावर्स क्रॉस स्टिच के आइडियाज़। इसके अलावा सीनरीज के डिफरेंट टाइप्स के आइडियाज़, होम्स एंड विलेजेस के आइडियाज़, डॉल्स के आइडियाज़, गर्ल्स के पैटर्न आइडियाज़, जियोमेट्रिकल आइडियाज़ एंड अल्फ़ाबेट आइडियाज़। और इसके अलावा डिफरेंट टाइप्स के और बहुत सारे आइडियाज़ हैं जो आपको क्रॉस स्टिच एम्ब्रॉयडरी में देखने को मिलते हैं। सो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें डेली बेसिस पर डिफरेंट आइडियाज़ देखने के लिए। इसके अलावा आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाएँ, चैनल को चेक करें तो आपको डिफरेंट टाइप्स के आइडियाज़ मिलेंगे। सो ज़रूर विज़िट करें हमारे चैनल का, अप्रिशिएट करें, सपोर्ट करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, बेल आइकन को प्रेस करें। बहुत प्यारे प्यारे लेटेस्ट और यूनिक आइडियाज़ डेली बेसिस पर अपलोड किए जाते हैं। तो इजाज़त चाहूँगी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में मुझे याद रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।